क्या आपको पता है कोमोडो ड्रैगन कौन सा जानवर है? नहीं तो चलिए मैं बता देता हूँ। यह एक मॉनिटर छिपकली की प्रजाति है, गिरगिट है। कोमोडो ड्रैगन का आकार छिपकलियों की प्रजाति में सबसे बड़ी होती है। यह लंबाई में 3 मीटर तक बढ़ सकता है। वह इनका वजन 70 किलो तक होता है। इनके बड़े आकार को द्वीप की विशालता का कारण माना जाता है। और ऐसी ही वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और अगले वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को दबाना ना भूलें।